I want to do first on the show is go across live to my colleague Manjeet Saigal. He's joining us from the Sandhu border. This is the border between Punjab and Haryana, which is where a lot of the violence took place through the day. Manjeet, you've been speaking to the farmers. What's the situation on the ground now? What are the police telling you, and what do you think is most likely to happen tomorrow? Well, Rahul, the situation here on ground is really tense as farmers continue to reach the Shambhu border. Farmers even try to break the barricading put up by the Haryana police. Haryana police had warned the farmers not to reach and violate the Section 144. Remember, this section has been imposed in 15 districts out of a total 22 districts in Haryana. But when the farmers did not spot and indulge into stone pelting, the police started firing the tear gas shells with the help of drones. So police is keeping an eye on the protesters and taking no chances, and seems to have learned a lesson from the farmer agitation which we witnessed in 2020 and 2021. As far as the farmers are concerned, Rahul, they say their destination is not Haryana. They want to reach New Delhi to press for their demands. They had, in fact, raised at least a dozen demands, out of which there was no consensus on three major demands, like making a law on the MSP and bringing all the crops under the MSP regime, besides a loan waiver. These demands have not been met, and the farmers say they will continue their Delhi Chalo march till their demands are met. Rahul. Manjeet Saigal, thank you very much. Earlier during the day, one of my colleagues, Satinder Chauhan, was in fact injured while he was reporting from the Shambhu ward. I want to go across to the hospital in Chandigarh where Satinder is currently recuperating. There's a lot of concern on social media and elsewhere about his condition, so I think it's best that viewers hear directly from Satinder. Satinder, welcome. How are you doing now? Kaisi tabiyat hai aapki? Kaise haal hai aapke? Zyada chot to nahi lagi? Kya bata rahe hain doctor aapko, Satinder? देखिए, उस समय सुबह से ही हालात तनाव के बने हुए थे और दोपहर होते होते पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच में टकराव हो गया था, और टकराव इस कदर बढ़ गया था कि किसानों ने पत्थर मारने शुरू कर दिए थे और उसके जवाब में पुलिस ने लगातार आंसू गैस के गोले छोड़ने शुरू कर दिए थे। और एक समय ऐसा भी आया जब पुलिसकर्मी कूद कर बैरिकेड्स छोड़कर किसानों की तरफ नीचे सामने आ गए थे, और वहां पर ऐसा लग रहा था कि पुलिसकर्मी कहीं ना कहीं गिर गए हैं क्योंकि पथराव हो रहा था। और वहां से लगातार उन पुलिसकर्मियों को निकालने के लिए जब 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 वहां पर पथराव बढ़ गया तो फायरिंग की आवाजें आने लगी, और हम क्योंकि वहां पर लगातार कवरेज कर रहे थे तो अचानक जो है मेरे साथ आसपास के भी लोग थे वो भी घायल होकर वहां पर गिर पड़े, और मुझे भी कुछ ऐसा लगा कि चोट लगी है और मेरे चेहरे से खून बहने लगा, और शायद मुझे ऐसा लगा क्योंकि मैं लाइव कर रहा था, आसपास से इस तरह के आवाजें आ रही थी कि जैसे गोली चली हो, और लाइव पे मैंने बोला कि शायद मुझे गोली लग गई है। हालांकि वहां पर जो लोग थे तुरंत मेरे को ले गए हॉस्पिटल में, और हॉस्पिटल में ले जाके मुआयना कराया, और यहाँ पर ये बताया गया कि वो छर रहे थे। ओके सतेंद्र चौहान, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। एज आई सेड, वी हैव गॉट डिफरेंट काइंड्स ऑफ वॉइसेस जॉइनिंग अस ऑन दिस ब्रॉडकास्ट। I want to welcome Ramandeep Singh. He's one of the protesting farmers joining us from the ground. We've got Mohini Mohan Mishra, secretary of the Bharatiya Kisan Sangh. Supriya Shrinath represents the ruling, represents the Congress party. I want to tell our viewers that the BJP has decided not to send a spokesperson for this broadcast. They basically said that we are in talks with the farmers, and because the matter is sensitive and we're trying to resolve it, they're not sending somebody. We have Shivraj Singh, president of the Bharatiya Kisan Union, Lok Shakti, and he's with us in the studio. And Harish Damodaran is one of our top rural affairs experts, writes on agriculture. And I want to go across to Harish Damodaran to try and get a sense of, you know, really how the facts stack. Given the current situation, where do the facts stack? So we'll talk to Harish Damodaran about that. Rajat Sethi will join us as well, who's a public policy expert. So first and foremost, I want to go across to Ramandeep Mann. Ramandeep ji, aap border pe hain abhi. Aaj sthiti kaafi nazuk thi. Iske baad ab kya hoga? Sabse bada sawal yahi hai. Kisanon ke ek numainde ke taur pe aapki tamam baaki kisanon se baatcheet ho rahi hai. Aapko kul mila ke kya jankari mil rahi hai ki yahan se aaj jo hua uske baad किसान क्या बॉर्डर पे ही डटे रहेंगे, या बातचीत से आपको लग रहा है सरकार के साथ जो हो रही है उसमें कोई समाधान निकल सकता है? यहाँ पर कुछ नहीं हुआ जी,
अभी तो कुछ भी नहीं हुआ। देखो हमारी हाथ जोड़ के आदरणीय जो मोदी जी से ये विनती है कि हम तो ये मांग लेके आ रहे हैं कि जो MSP व्हाट इज अनाउंस फ्रॉम द गवर्नमेंट, व्हाट इज प्रोपगेटेड फ्रॉम द गवर्नमेंट कि इट इज मिनिमम प्राइस जो फार्मर के पास की आनी चाहिए, हम तो वो बोल रहे हैं कि वो दे दो, उसका लॉ बना दो। सीधी बात है। अब इसमें एक और कमेटी बनाना, वो देखो जब लास्ट फार्मर प्रोटेस्ट हमने स्थगित किए थे तो उसमें वी वर अश्योर्ड कि एक MSP कमेटी बनेगी और हर एक फार्मर को MSP मिलेगी, लेकिन सैडली उसमें तो जो यहाँ पे फार्मर बैठे थे 13 महीने के लिए बैठे थे, उसमें एक भी आदमी उनका नहीं था जो वहाँ पे फार्मर बैठे थे, एक भी फार्मर यूनियन का या फार्मर लीडर उसमें वो नहीं था। और अब 2 साल और 2 महीने वेट कर लिया। पर सर आप तो एक तरीके से इलेक्शन से पहले आ गए हो ना रमनदीप जी, आप एक इलेक्शन अभी अनाउंस होने वाले हैं कुछ हफ्ते में, इलेक्शन से ठीक पहले आ गए हो। ये तो ऐसा लग रहा है कि दिस इज पॉलिटिक्स थ्रू द फार्मर्स, कि आप लोग राजनीति कर रहे हो, सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हो। आपकी बातचीत होनी भी चाहिए, सरकार बातचीत भी करे, लेकिन इस तरीके से प्रेशर बनाना क्या एक तरीके से ये पॉलिटिकल एजिटेशन है आपका? नहीं, कोई सरकार कोई बातचीत नहीं कर रही। कल पीयूष गोयल भी थे, मैं भी उस मीटिंग में था, तो हमने यही हाथ जोड़ के विनती की भाई आप अनाउंस करते हो और आप उसको लीगल सैंक्टिटी दे दो। और पीयूष गोयल जी कहते नहीं, आई हैव टू स्पीक टू समबडी, ही वेंट आउटसाइड, ही स्पोक टू समबडी, अब पता नहीं कौन समबडी है वो, फिर ही केम इनसाइड एंड देन ही सेड कि नहीं इसमें बहुत इम्पैक्ट है, ये है वो। तो हम देखो बात सीधी है, CACP जो हमारा MSP करती है वो MSP अनाउंस करती है, वही MSP हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर देती है। हमारी हाथ जोड़ के सिर्फ इतनी विनती है कि CACP आपकी, लागत आपकी। देखो हम अगर अपनी बात पे आए तो लागत तो हमारी बहुत ज्यादा है, तो वी आर नॉट आस्किंग फॉर द मून, वी आर जस्ट सेइंग कि भाई जो आप अनाउंस करते हो वो दे दो, और वो हमको मिलता नहीं तो उसका लॉ बना दो, बस इतनी बात है। पर अब इसमें क्या कमेटी बनेगी, इतना सिंपल है नहीं ना। एक कैलकुलेशन की गई है इकोनॉमिस्ट द्वारा जो कि कह रही कि करीब 11 लाख करोड़ रुपए का खर्चा आएगा अगर ये 23 जो फार्म प्रोडक्ट्स हैं अगर सब पे हमें MSP लगानी पड़े, तो जो सारे का सारा पैसा है जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे पब्लिक गुड्स पे खर्च होता है जिससे कि सड़कें बनती हैं, एयरपोर्ट बनती हैं, वो तो सारी फिर हमारी इकोनॉमी की साइज करीब 45 लाख करोड़ है, तो ऐसे में 11 लाख करोड़ MSP पे कैसे खर्च हो सकते हैं सर? देखो जो गलत बात नहीं करनी, अभी आपने हरीश दामोदर जी को बिठाया, बड़ा इज्जत है, मैं उनके आर्टिकल पढ़ पढ़ के मैंने सीखा उनसे बहुत कुछ। आप हरीश दामोदर जी से पूछ लो, एक बार बेंचमार्क बना दोगे तो जो मंडी है वो उसी हिसाब से चलती है। अब आपने इनका आर्टिकल पढ़ लो, एक आर्टिकल 5 लाख करोड़ का है। देखो मैं आपको सीधी बात बताऊं, किसानों वाली बात भाई, देखो एक बात हमारी ये भी हुई थी क्योंकि सारी की सारी ही जो हमारी फसल है कि भी वो गवर्नमेंट खरीदे, वो हमें बात हमने कहा भाई ये नहीं हो सकता, बात डूएबल करे, बात करनी चाहिए डूएबल। तो हम तो ये करें MSP आप अनाउंस करते हो, आप ये बोलते हो ना न्यूनतम इतना किसानों को मिलना चाहिए, उसका लॉ बना दो। अब देखो इसमें गरारी हरीश दामोदर जी भी फंसा देंगे, इसमें इन्फ्लेशन भी ले आओगे आप, इसमें बहुत कुछ ले आओगे, लेकिन देखो अनाउंस आप करते हो। या तो ऐसा करो, हम एक बात भी मानते हैं, MSP अनाउंस करना बंद कर दो,